क्या नाम है आपका? सुमित्रा सर, कहाँ से आप? छत्तीसगढ़ से। क्या क्या दिक्कत थी जब हमारे पास आप आई थी? मेरा पैरों में दिक्कत थी, कमर में दिक्कत थी, अब? हाथों में थी। अब कैसा है? अभी ठीक है सर। कितने साल से परेशान थी आप? मैं तो एक साल भर से परेशान हूँ। किसी ने ऑपरेशन बोला था? नहीं दिखाई थी सर, आपसे फर्स्ट दिखाई हूँ, लेकिन तो ठीक लग रहा है। अब आपको कैसा लग रहा है? जो लोग परेशान है इस समस्या से, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? परेशान हो, आ जाइए, सर से मिलिए, दिखा लीजिए, ठीक हो जाओगे। किसी तरीके की कोई दिक्कत तो नहीं होती यहाँ पर? नहीं होती है, नहीं। चल के देखिए। बैठ के देखिए। आगे आगे झुक के देखिए। कोई दिक्कत? नहीं।